अरे ये भाई क्यों रो रहे हैं? इनसे जाके मैं पूछता हूँ। अरे ये तो मेरे को रचित भाई लग रहे हैं। अरे इनके तो खून भी निकल रहा है। लगता है इनको कोई जानवर खा के गया है। ये जानवर घायल कर गया इनको लगता है। इनसे पूछता हूँ मैं। अरे क्या हुआ रचित भाई, क्या हुआ? क्या रो रहे हो आप? अरे चुप हो तो सही, शांत हो जाओ। तुम हमको बताओगे जब तो हम आपकी मदद करेंगे। बताओ ना, चलो चुप हो। हमारी बीवी को उठा कर ले गए। आपकी बीवी को उठा के कौन ले गए? वो जानवर ले गए। जानवर ले गए? हाँ। कैसे? उठा कर ले गए। अच्छा उठा के ले गए। हाँ। अच्छा आप बाहर सो रहे थे, आपकी बीवी अंदर सो रही थी घर में? हाँ। अच्छा इस वाले घर में सो रही थी? हाँ। आप बाहर सो रहे थे घर के? हाँ। अच्छा ओ नो, तो आप तो बहुत घायल हो गए। हाँ। आपको देखो शेर खा के गया है। हाँ। देखो खून भी निकल रहा है आपके। हाँ। देखो इधर देखो, आपके माथे पे भी खून निकल रहा है। हाँ, पता कर ले। निकल रहा है ना? हाँ। और देखो आपके गालों पे पंजे के निशान मारे हैं शेर ने, हाँ ये है ना? हाँ। और देखो आपके हाथों में भी। हाथों में भी मारे। और कहीं मार रहा है क्या? दर्द हो रहा है। आपको ओ नो, ये तो आपकी पैंट भी फाड़ दी और देखो इधर खून भी निकल रहा है हाँ। है ना? हाँ। ये आपकी पैंट भी फाड़ दी जानवरों ने। हाँ। ओ नो, ये कैसे हो गया? देखो ये आपके पैर में भी खून निकल रहा है। हाँ। है ना? हाँ। आपको भी घायल कर गया। हाँ। और आपकी बीवी को उठा के ले गए जानवर। अब क्या करोगे आप? हाँ, अपनी बीवी को बचाने जाएंगे। बचा के लेके आओगे अपनी बीवी को? हाँ। अच्छा तो क्या चाहिए आपको? हमें गन चाहिए। आपको गन चाहिए? हाँ। अच्छा तो गन कहाँ पे मिलेगी? दुकान पे। दुकान पे मिलेगी वो? हाँ। चलो ठीक है, कैसे जाओगे आप दुकान पे? हम ट्रक से जाएंगे। कहाँ है ट्रक? जाएंगे। अच्छा ये ट्रक है? हाँ, ये चलता है ऐसे। चलता है? हाँ। अच्छा इसमें जाओगे ट्रक, बंदूक लेने आप? हाँ। अच्छा दुश्मन जानवरों से लड़ने जाओगे? हाँ। सारे जानवरों को मार खाओगे? हाँ। हमें नहीं लेके जाओगे आप? जाओगे तुम भी? अच्छा ये ट्रक से जाओगे? हाँ। चलो हम भी चलेंगे आपके साथ। हाँ चलियो। चलो हम आपकी बीवी को बचवाते हैं ना। हाँ। चलो पहले दुकान पे से गन लेने चलते हैं। हाँ। चलो उसके बाद फिर जंगल में चलेंगे ढूंढने, है नहीं जानवरों के आपकी बीवी को, ठीक है? हाँ। चलो आप चलो, चलते हैं चलो। ट्रक निकाल लो चलो। अभी कितनी दूर है दुकान? आने वाली है दुकान। आने वाली है? हाँ। अरे कहाँ है भाई दुकान? हमको नहीं दिखाई दे रही है, आपको दिखाई दे रही है? ये 50 की ले लो। बंदूक की दुकान। बंदूक की दुकान आ गई? हाँ। कहाँ है? हमको नहीं दिखाई दे रही। ओ ये है दुकान बंदूक की। हाँ भाई, अरे इनके पास तो बहुत बड़ी बंदूकें हैं। हाँ। वो देखो इनके पास तो ट्रैक्टर भी है, मिनी ट्रैक्टर। हाँ। वो देखो ये कितनी बढ़िया कार है। हाँ। वो देखो ऑटो भी है इनके पास। हाँ। वो देखो ये थार भी खड़ी है इधर। हाँ। ओ वाह, ये कितने अच्छे खिलौने हैं इनके पास। बहुत बहुत अच्छे हैं भाई जान। देखो गन इनके पास बहुत बड़ी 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 गन है। हाँ। कौन सी वाली लोगे आप? हम ये लेंगे। ये वाली गन लोगे आप? हाँ, ये बत्ती भी है। अच्छा इससे जानवरों को मार दोगे ना आप? हाँ, सबको मार देंगे। इससे जानवरों को मार दोगे आप? हाँ। सबको मार दोगे? हाँ। अच्छा तो पूछ तो लो कितने की है। 4 रुपए की है भैया। हाँ, ये 50 की है। चलो 50 रुपए दे 50 की दे। है। चलो आप गाड़ी में रख लो इसको। ठीक है पैसे आपको दे देंगे, ठीक है ऑनलाइन। ठीक है। हाँ भाई, आप काय के लिए ले रहे हो? हमारी बीवी को बहुत जानवर उठा के ले गए। तो कोई बात नहीं, चलो तुम भी मदद करवा दो। नहीं, हम नहीं करवाएंगे। चलो ना, ले जाएंगे। चलो चलो। ओ आप तो इतने घायल हो चुके हो जो लोगों को भी डरा के लेके जा रहा हो। ये आपके दोस्त है क्या? हाँ। अच्छा ये कैसे? आपके ट्रक में चलेगी? कैसे? ट्रैक्टर ले लो ना। आप कैसे जाओगे? हम अपने ट्रैक्टर से जाएंगे। ट्रैक्टर से जाओगे? हाँ। कहाँ है ट्रैक्टर आपका? जाएगा। अरे हाँ ये आपका मिनी ट्रैक्टर है। हाँ। आप इससे जाओगे? हाँ। चलो ठीक है, आप इससे हमारे साथ चलो। ठीक है, इनकी बीवी को बचा के लाते हैं, ठीक है? ठीक है।
कहाँ है आपके बीबी के जूते? हमको नहीं दिखाई दे रहे। अरे हाँ, ये आपकी बीबी का जूता है। हाँ। चलो आप इसको उठा लो, अपनी बीबी को दिखा देना। हाँ। ठीक है। हाँ। लगता है शायद इधर ही जानवर आने वाले हैं। हाँ। चलो चलते हैं इधर ही, इसी रास्ते पे चलते हैं। भाई के आगे मोड़ आ रहा, मोड़ लेना। हाँ। कितनी दूर है अभी जंगल? अभी बहुत दूर है। बहुत दूर है। हाँ। लगता है बहुत दूर लेके चले गए जानवर। हाँ। है ना? हाँ। आ गया है जंगल, थोड़ी सी दूर बचा है। जंगल आ गया है। पहुंच गए हैं हम। अच्छा, कहाँ है जंगल? हमको नहीं दिखाई दे रहा। ओह नो, इतने सारे खतरनाक जानवर। भैया आपकी बीबी को काट लिया शेर ने। हाँ, वो देखो, देखो ये शेर ने इसको दबोच रखा है। चलो ये गाड़ी दूर कर दो अपनी अपनी, और पीछे जाके खड़े हो जाओ, दूर जंगल से, आड़ से खड़े हो जाओ। थोड़ा दूर जाके खड़े हो जाओ, थोड़ा दूर रहना। ठीक है। अब देखो ये शेर ने, देखो इसको आपने बीबी को दबोच रखा है आपकी। हमें एक एक करके मार देंगे हम। मार दोगे आप? हाँ। इधर आइए, पहले इधर आइए, इधर आइए। एक जानवर को हमने मार दिया है। एक जानवर को मार दिया है? हाँ। आपने एक जानवर को मार दिया? हाँ। चलो मारो, इनको भी मार दो। पहले अपने बीबी को बचाओ। देखो शेर आपकी बीबी को खा रहा है। ओ देखो, ओ नो, मार दिया है। बीबी को बचाओ अपनी। बचा लिया है। और देखो सारे जानवरों को मार दो, अपनी बीबी को गाड़ी में डाल लो। मार दो इसको। क्या है ये, क्या मार रहे हो आप? ये तो खरगोश है, खरगोश को भी मारोगे आप? हाँ इसको मार दो, घोड़े को मार दो आप। मार दिया आपने? हाँ। देखो और कोई जानवर तो नहीं बचा है? नहीं, सबको मार दिया आपने? हाँ ये जिंदा है। ये जिंदा है, इसको मार दो। देखो ये इसने आपकी बीबी को खाया इसने। और देखो आपकी बीबी घायल हो चुकी है, आपको अस्पताल लेके जाना पड़ेगा, है ना? हाँ। चलो भाई। चलो सारे जानवरों को मार दिया आपने? मार दिया ना? हाँ। देखो शेर को मारा, अभी भी फड़क रहा है ये देखो। ओ नो, ओ ये, ओ मार दिया उन्होंने। मार दिया है। हाँ। चलो अब चलते हैं घर पे। चलो पहले डॉक्टर के पास चलते हैं आपकी बीबी को लेके। हाँ। देखो आपकी गन गिर गई है। चलो डॉक्टर के पास चलते हैं, आपकी बीबी के पट्टी बनवाते हैं और आपकी भी पट्टी कराएंगे, है ना? हाँ। आ गई डॉक्टर साहब की दुकान। आ गई डॉक्टर की दुकान? हाँ। ओ नो, देखो ये तो आपका ट्रक पलट गया। हम सीधे कर देते हैं इसे। चलो चलो चलो, इसमें साइड में खड़ी कर दो, साइड में खड़ी कर दो ये गाड़ी अपनी। हमारी बीबी को पट्टी बांध दिया। अरे क्या हमारे बांध देना। शेर ने खा लिया है। देखो सांस नहीं आ रहा है। सांस नहीं आ रहा इनको? चलो कोई दवाई दो इनको, जस्कन लगा दो, देखो सांस आ जाएगा इनको। देखो इनकी बीबी, देखो ये रोते रोते इनका बहुत बुरा हाल हो गया है। देखो ये भी घायल हो चुके हैं। लगा दिया। हाँ। देखो अब सांस आ गया। देखो अब देखो इनकी आंखें भी खुल गई है। देखो हाँ। देखो इनकी आंखें खुल गई है ना अब। हाँ। देखो अब इनको सांस आ गया है। हाँ। चलो अब इनकी पट्टी बांध दो। ये तो बंदी हुई है। चलो ऋतिक भाई इनकी मदद कर दो। ठीक है हम करते हैं। पहले इन लोग को बांध दीजिए। पहले हमारी बीबी के बांध दिए। हाँ इनकी बीबी पहले ज्यादा घायल हुई है, इनकी बीबी के बांधिए। ठीक है हम बांधते हैं। बांधो अब। कैसे बांध रहे हो पट्टी? हम ढंग से बांधेंगे। अभी अच्छे से बांधो। देखो ये तो डॉक्टर साहब के, देखो ये सेट है ना डॉक्टर का।
हाँ। और देखो ये तो आपका इंजेक्शन है ये। पहले हम इनके ऑक्सीजन मास्क लगा देते हैं। पहले इनके पट्टी बांध दो। ठीक है, तो हम पट्टी बांध देते हैं। अभी ना खुद इससे रख देते हैं। अच्छे से बांधो पट्टी। ठीक है, और बांधते हैं। और इनके बाद इनके पति के भी बांधना, रचित भाई के। देखो ये भी घायल हुए हैं बहुत। देखो इनके तो बहुत मारे पंजे से। हाँ, इनके भी सिर ने पंजे मारे हैं, इनके भी बहुत खून निकल रहा है। हाँ, है ना। इनके बीबी के बांध के फिर इनके बांधना है ना। हाँ। बंद की ना पट्टी इनके। चलो बांध दे इनको, इधर बैठा दो इतना अब इनको। ठीक है, चलो अब इनके बांधो, इनके पति के। रचित भाई के पट्टी बांधो अब। बांधो। चलो बस ठीक है, इसमें गार्ड लगा दो एक, यहाँ पर ही गार्ड लगा दो एक बस। पट्टी ज्यादा छोटी कट गई है। छोटी कट गई पट्टी। हाँ। चलो कोई बात नहीं, इतनी ही बांधो, आ तो गई ना। हाँ, इससे खून नहीं निकलेगा अब खून नहीं निकलेगा इनके। हाँ। चलो इनको दवाई भी दे देना बाद में, है ना। ठीक है। चलो अब इनके माथे पे बांधो पट्टी। कितना बहुत खून निकल रहा है। इनके भी बहुत खून निकल रहा है। हाँ। शेर ने इन पे भी हमला करा था बहुत तगड़ा। हाँ। ये बाहर सो रहे थे और हाँ। इनकी बीवी अंदर सो रही थी और इनकी बीवी को जानवर उठा के ले गया था। हाँ। है ना। हाँ। चलो अब आपकी बीवी बच चुकी है, आपसे अच्छे से नहीं बांध रही पट्टी। लो ठीक है। हाँ, सब क्या चाहिए। हाँ भाई, हाँ, बंद गई पट्टी इनके। बंद गई। हाँ भी डॉक्टर साहब, बंद गई इनकी पट्टी। हाँ। इंजेक्शन लगा दिया आपने। नहीं। इंजेक्शन लगा दो, इनकी पत्नी के भी लगा दो। ला दिखाओ, पाँव दिखाओ अपनी। पहले इनके लगाओगे। वाली पे लगा दे। लगा दिया आपने इंजेक्शन। हाँ। अब इंजेक्शन तो भर लो पहले। इंजेक्शन भर लिया। हाँ। और इनके बीबी के भी लगा दो। लगा दिया। कहाँ लगाया आपने। ना। लगा दिया। हाँ। चलो ठीक है, अब दे दो इनकी बीबी को दवाई। और दवाई भी दे दो इनको, दवाई पिला दो थोड़ी थोड़ी। पहले अभी चेकअप तो कर ले। चेकअप करोगे अब। हाँ। चलो चेकअप कर लो। दिखाइए। ये सांस नहीं ले पा रही है। अब भी सांस नहीं ले पा रही है। नहीं। चलो आपने दवाई नहीं दी ठीक से, चलो पहले इनको दवाई पिला दो, ये सही हो जाएंगी उसके बाद। लो दवाई दियो। दवाई पिला दी आपने। हाँ। और देखो ये सही हो गई, देखो इनकी आंखें खुल गई अब। हाँ। है ना। हाँ। चलो इनको गोदी में बैठा लो इनको अब। सांस आ रहा है इनको। हाल लगा सांस। हाँ, चलो पड़ा। हाल लगा। चलो आप गोदी में बैठा लो इनको अब। अब दिखाओ। आपने एक दवाई पी ली। अब दवाई ले लो दो। चलो अब इस पे घर पे जाके पिला देना इसको, हनी, और आप भी पी लेना, हनी। चलो ठीक है, आप इसको ले चलो घर पे। अब थैंक यू बोल दो डॉक्टर को। थैंक यू भैया। चलो इनको भी, आप इनको भी थैंक यू बोल दो जो आपके साथ गए थे। थैंक यू भैया। वेलकम। चलो ठीक है, हम वीडियो से विदाई लेते हैं दोस्तों। और वीडियो हमारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दिए जी। टाटा, बाय बाय। बाय बाय।